Hello students, welcome back. Today I have taken up another beautiful poem by renowned Nigerian poet Wole Soyinka, A Dragonfly at My Windowpane. And this poem is prescribed in the syllabus of BA third year. The students who are pursuing BA third year from Allahabad University. My dear students, before we unravel or come to line by line explanation, let's understand the synopsis, brief synopsis of this poem. Let me tell you a few things about Wole Soyinka. As I said, Wole Soyinka is a Nigerian poet of English. He is a Nigerian poet, but he composes his poems, his works in English. He was born in July 13, 1934 in Western Nigeria. Wole Soyinka is a culture-conscious poet. I repeat, a culture-conscious poet. Not only a culture-conscious poet, rather a satirist, a humorous dramatist, and a gifted creative writer. One important thing that you must know about Wole Soyinka, that he is the first African author or poet to receive the most coveted Nobel Prize for Literature in 1986. I said, Wole Soyinka is the first African writer who was awarded by the most coveted Nobel Prize in the year 1986. And he is also recognized as one of the greatest and contemporary Nigerian African writers or poets of present times. Contemporary writer. He composed several plays, poems, and his plays and poems, they are rich with, they have a mixture of traditional African music, myth, dance, and especially those who are of Yoruba tribe. I repeat, he very vividly highlights the culture of Yoruba tribes. So, in detail, we will be understanding why Wole Soyinka is a culture-conscious poet. But first thing I would like to tell you all, in previous poems, Bora Ring, etc., when I taught that poem, I have told you one thing most particularly, that language is the identity of a man. When we lose our language, we lose our identity, and losing identity means losing freedom. So you can understand how important our language is. How important, beta dekhiye ek cheez dhyan rakhiyega, किसी भी कल्चर में उसकी लैंग्वेज का बहुत ही पिवटल रोल होता है. इन एवरी कल्चर द लैंग्वेज प्लेज अ पिवटल रोल. और अगर हमने अपनी लैंग्वेज खो दी तो कहीं ना कहीं हमने अपनी आइडेंटिटी भी खो दी. सो लैंग्वेज प्लेज अ वाइटल रोल, पिवटल रोल इन आवर लाइफ. एंड Wole Soyinka, ही हैज वेरी विविडली हाईलाइटेड द अफ्रीकन नाइजीरियन कल्चर एंड ही इज प्राउड ऑफ इट. Wole Soyinka ऑल्सो हैज द फीलिंग ऑफ लिंग्विस्टिक शोवनिज्म. ही फील्स proud to be an African, he feels proud to be a Nigerian. Let us understand why Wole Soyinka is called or referred to as a culture conscious poet, a Nigerian poet who feels proud of his African culture, African identity, African literature, the cultural richness of the natives attracted him to spread the message throughout the world by his writings. He felt so much proud of his African culture that he wanted to promote it. He wanted to promote a message through his writings, through his novels, through his poems.
his country, South Africa, was under colonial rule, under British rule for a long time. As we all know that Britishers have ruled all over the world. So it was that time when colonizers were ruling over South Africa. When Britishers were ruling over South Africa. And if I'm not wrong, I must say English language at that time, English language was a colonial legacy. English was the language of colonizers. English was considered a slave language. Wherever Britishers went, they imposed their culture, they imposed their rituals, they imposed their language upon the natives of that place. So English was considered a slave language, a colonial legacy, I can say. That Wole Soyinka, he received. ध्यान समझिएगा, अगर आपने ये समझ लिया है कॉन्सेप्ट, द होल पोयम विल बिकम ईजी. एक ऐसा दौर था जब साउथ अफ्रीका में अफ्रीकन्स टॉर्चर हो रहे थे, कॉलोनाइजर्स उनको एक्सप्लॉइट कर रहे थे, ब्रिटिशर्स रूल कर रहे थे, और इंग्लिश लैंग्वेज को प्रमोट किया गया. उस समय वोले सोयिनका, जिनको अपनी मदर टंग पर, अपने रिचुअल्स, अपनी कल्चर पर बहुत ही ज़्यादा प्राउड था, इनके माइंड में आया क्यों ना मैं इस लैंग्वेज को अपनी स्लेव बना लूं. ये कॉलोनाइजर्स, ब्रिटिशर्स, ये हमको अपना स्लेव बना रहे हैं इस लैंग्वेज के थ्रू. अगर मैंने इस लैंग्वेज का प्रोफाउंड नॉलेज ले लिया, एक डीप नॉलेज ले लिया, तो मैं इस लैंग्वेज को एक मीडियम बना सकता हूं. इस लैंग्वेज के थ्रू, इंग्लिश लैंग्वेज को एक मीडियम बना करके अपनी कल्चर को, अफ्रीकन नाइजीरियन कल्चर को मैं प्रमोट कर सकता हूं. कितनी बड़ी बात थी. ब्रिटिशर्स ने, कॉलोनाइजर्स ने सबको अपना स्लेव बनाया, बट वोले सोयिनका ने उन्हीं की लैंग्वेज को, इंग्लिश लैंग्वेज को ही अपना स्लेव बना लिया और अपनी कल्चर को प्रमोट किया. सो वोले सोयिनका, ही अडॉप्टेड इंग्लिश लैंग्वेज एज अ मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन, एज अ मीडियम ऑफ हिज लिटरेरी वर्क्स. ही कंपोज्ड ऑल हिज वर्क्स, पोएम्स, नॉवेल्स, प्लेज इन इंग्लिश लैंग्वेज. रीजन क्या था? अपनी कल्चर को उस लैंग्वेज के थ्रू प्रमोट करना. एंड इट इज वेल नोन फैक्ट दैट लैंग्वेज एंड लिटरेचर आर द प्रोडक्ट ऑफ कल्चर. जो मैंने बिगिनिंग में कहा, किसी भी कल्चर के प्रोडक्ट कौन होते हैं? लैंग्वेज और लिटरेचर. लैंग्वेज एंड लिटरेचर, दे आर द प्रोडक्ट्स ऑफ अ कल्चर, एंड इंग्लिश लैंग्वेज इज द प्रोडक्ट ऑफ यूरोपियन कल्चर. आई होप यू विल एग्री. किसी भी कल्चर के प्रोडक्ट, अगर हम बात करें प्रोडक्ट की, तो उसके लैंग्वेज होती है, उसका लिटरेचर होता है. और यूरोपियन कल्चर का प्रोडक्ट कौन है? इंग्लिश लैंग्वेज. इट इज द प्रोडक्ट ऑफ यूरोपियन कल्चर, एंड नेचुरली इट रिप्रेजेंट्स द कल्चर ऑफ इंग्लैंड एंड यूरोप. बट द पोएट वोले सोयिनका वॉन्ट्स टू मेक इट द व्हीकल ऑफ अफ्रीकन लिटरेचर. उन्होंने कॉलोनाइजर्स की लैंग्वेज, यानी ब्रिटिशर्स की लैंग्वेज को ही अफ्रीकन लैंग्वेज का व्हीकल बना दिया. ही मेड इंग्लिश लैंग्वेज द व्हीकल ऑफ अफ्रीकन लिटरेचर. यूरोपियन स्कॉलर्स ऑल्सो रोट अबाउट अफ्रीका एंड इट्स कल्चर ट्रेडिशंस इन इंग्लिश, बट इट वॉज नॉट पॉसिबल फॉर देम टू डाइजेस्ट द अफ्रीकन थॉट्स कंप्लीटली एंड करेक्टली. बहुत सारे यूरोपियंस ने अफ्रीकन कल्चर के बारे में बहुत कुछ लिखा कि अफ्रीका की कल्चर बहुत रिच है, कह सकते हो बहुत ही प्रोफाउंड है वहाँ की कल्चर, वहाँ के रिचुअल्स, लेकिन वो यूरोपियंस उतना डीपली जाकर मेंशन नहीं कर पाए. उस काम को वोले सोयिनका ने बखूबी निभाया, क्योंकि उनको इंग्लिश का अच्छा नॉलेज था और अपनी कल्चर पर उनको बहुत ही ज्यादा गर्व था, प्राउड था. सो दोज यूरोपियन स्कॉलर्स, दे कुड नॉट डू इट. दे कुड नॉट हाईलाइट अफ्रीकन कल्चर सो क्लियरली, सो ब्यूटिफुली, सो विविडली. बट दैट वॉज डन बाय वोले सोयिनका, क्योंकि एट दैट टाइम when वोले सोयिनका composed all these things, at that time, अभी भी अगर हम बात करें तो there are 400 ethnic groups and several hundred languages in and around Nigeria.
आई रिपीट, अगर हम आज की बात करें तो एक कैटलॉग्ड तो है नहीं, लिस्टेड तो है नहीं, हम अप्रॉक्स फिगर की बात करेंगे। इन नाइजीरिया या अफ्रीका के आसपास अगर हम बात करें तो देयर आर 400 एथनिक ग्रुप्स एंड सेवरल हंड्रेड लैंग्वेजेस। सो हाउ कुड दोज यूरोपियंस एसिमिलेट देम इन देयर अंडरस्टैंडिंग? दैट्स वाई वोले सोइनका ही टुक अप दिस टास्क एंड ही डिड इट वेरी ब्यूटिफुली। He highlighted all these things. एक बार थोड़ा सा ओवरव्यू और समझ लेते हैं इस पोयम का। ओवरऑल जितना मैंने चीजें आपको बताई, एज आई सेड अर्लियर, वोले सोइनका इज अ रेनाउंड नाइजीरियन पोएट हु इज प्राउड ऑफ हिज नेटिव अफ्रीकन एंड नाइजीरियन कल्चर ड्यूरिंग स्लेवरी पीरियड। स्लेवरी in another words you can say colonial period or the period of colonizers. As always it happens, his country was confronted with European culture. European culture dominated. Now the poet wants, here in this poem, the poet wants to assert his, to imply, to assert his African identity through European language, that is English. He makes English as a medium to assert his African identity. This is all about this poem, A Dragonfly at My Window Pane. एक लाइन मैंने क्लियर कर दिया, पोएट ने कॉलोनाइजर्स की लैंग्वेज को अपना स्लेव बना लिया और इंग्लिश लैंग्वेज को एक मीडियम बनाया अपनी कल्चर को, अपनी लैंग्वेज को प्रमोट करने के लिए। थोड़ा सा इस पोएम के बारे में अगर हम समझ लें, सो एज आई सेड दिस पोएम शोज कॉलोनियल लेगेसी। कॉलोनियल लेगेसी की बात करें, दिस पोएम क्लियरली शोज द कॉलोनियल लेगेसी ऑफ द वाइट पीपल, कॉलोनियल लेगेसी ऑफ वाइट्स एंड कल्चरल रिचनेस ऑफ द नेटिव्स थ्रू द मीडियम ऑफ लैंग्वेज एंड देयर रूलर्स। द पोएट यूजेस अ मेटाफर इन दिस पोएम। इफ यूज अ टाइटल, A Dragonfly at My Window Pane, बेटा टाइटल में ही दो मेटाफर यूज कर लिए गए हैं, देखिएगा सिंबल्स। हियर इन दिस पोयम द पोएट यूजेस द मेटाफर ऑफ अ ड्रैगनफ्लाई। ड्रैगनफ्लाई इज अ मेटाफर विच शोज द स्ट्रगल ऑफ पोएट। ड्रैगनफ्लाई इज अ मेटाफर दैट शोज द स्ट्रगल ऑफ पोएट। Window pane is also metaphor. Window pane refers to English language. अभी मैं बहुत क्लियर कर दूंगा, अभी दो चीजें समझिएगा। Dragonfly is a metaphor which shows the struggle. जैसे आप poem में देखिए कि dragonfly is struggling to go through the window pane. Window pane, विंडो बंद है और ड्रैगन फ्लाई स्ट्रगल कर रही है किसी भी तरह से वो विंडो पेन के थ्रू जा सके, उस पार जा सके। सो यहां पर जो ड्रैगन फ्लाई है, जो स्ट्रगल दिखाई गई ड्रैगन फ्लाई की, दैट इज द स्ट्रगल ऑफ पोएट अगेंस्ट द विंडो पेन। इट इज पोएट्स ओन स्ट्रगल अगेंस्ट द लैंग्वेज ही यूजेस। विच लैंग्वेज ही इज यूजिंग? ही इज यूजिंग इंग्लिश लैंग्वेज, और इंग्लिश लैंग्वेज ही किसको सिंबलाइज कर रही है? विंडो पेन को। पोएट उस पार जाना चाह रहा है, लैंग्वेज के बैरियर को क्रॉस करना चाह रहा है। हाउ ब्यूटिफुल द टाइटल इज, द पोएट वॉन्ट्स टू गो थ्रू द बैरियर ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज। ही इज स्ट्रगलिंग एज द ड्रैगन फ्लाई इज हिटिंग द विंडो पेन। सिमिलरली द पोएट इज ऑल्सो बीटिंग, ही इज ऑल्सो स्ट्रगलिंग to go through, to cross the barriers of languages, and he wants to impregnate the English language. The poet wants to impregnate English language and literature with African culture. वो English culture को, English language को African language से impregnate करना चाह रहा है। इंग्लिश कल्चर को अफ्रीकन कल्चर से इम्प्रेगनेट करना चाह रहा है, बट इट इज अ वेरी टीडियस टास्क। इट इज रियली अ डिफिकल्ट टास्क एज अफ्रीकन आइडेंटिटी इज
clashing. African identity is conflicting with the European identity. So Puerto struggle है, आप देखिए इतनी सारी languages हैं, इतने सारे. So यहां पर देखिएगा the window pane symbolizes dragonfly. क्या symbolize कर रहा है? Poet का effort, poet का जो frenzied effort है. Frenzy का मतलब होता है जो बहुत ही कह सकते हो hard effort है. और विंडो पेन इज अ मीडियम ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज. विंडो पेन इज अनदर मेटाफर दैट रेफर्स टू इंग्लिश लैंग्वेज विच इज यूज बाय द पोएट. ड्रैगन फ्लाई पोएट का परसिस्टेंट एफर्ट है, कंटिन्यूअस परसिस्टेंट एफर्ट है. एंड ड्रैगन फ्लाई इज कैरिंग अ मैसेज विद डीपर थॉट ऑफ अफ्रीकन कल्चर. Its colorful wings, they are sensitive to slow breeze of changing times. समय कैसे बदल रहा है, उसके जो wings हैं, the way dragonfly is hitting the window pane, fluttering through the window pane, that shows that sometimes dragonfly also leaves the mark on the window pane. किसी चीज को hit करोगे, dragonfly is hitting, beating the window pane and it also leaves a dent. उस पर एक कह सकते हो scratch भी हो सकता है, उस पर एक कह सकते हो mark भी हो सकता है, उस पर एक dent लगा दे रहे, D-E-N-T. Sometimes it leaves a dent and the poet is confident कि अगर वो ऐसे struggle करता रहा, the poet is confident enough that very soon he will achieve success, his efforts will come true and he will achieve success. Without wasting time, let us come to line by line explanation. Please, if you have your book, poetry book, please open so that we can go through line by line explanation. एक चीज क्लियर हो गई है, टाइटल में मेटाफर है और पोएट लैंग्वेज के बैरियर्स को क्रॉस करना चाह रहा है. वो इंग्लिश को अपना स्लेव बना रहा है और अपनी कल्चर को प्रमोट करने की बात कर रहा है. ध्यान दीजिएगा पहली लाइन, रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट में जरूर लिखिएगा. दीज ब्यूटिफुल लाइन्स हैव बीन एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम द ब्यूटिफुल पोएम ड्रैगन फ्लाई एट माई विंडो पेन बाय रेनाउंड नाइजीरियन पोएट, कल्चर कॉन्शियस पोएट वोले सोयिनका. अब कॉन्टेक्स्ट की बात करें तो यहां बताना पड़ेगा वोले सोयिनका इज अ नाइजीरियन पोएट एंड ही इज प्राउड ऑफ हिज अफ्रीकन कल्चर, अफ्रीकन आइडेंटिटी. एंड थ्रू द मीडियम ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज ही वॉन्ट्स टू प्रमोट हिज ओन कल्चर, अफ्रीकन कल्चर. ही इज ट्राइंग टू मेक इंग्लिश लैंग्वेज एज अ स्लेव और उसको स्लेव बना करके अपनी कल्चर को वो प्रमोट करना चाह रहा है. देखिएगा अपने माइंड में एक सीन क्रिएट करिए कि देयर इज अ विंडो पेन व्हिच इज क्लोज्ड, आउटसाइड देयर इज अ ड्रैगन फ्लाई और उसी पेन पर वो बार बार परसिस्टेंटली वो हिट कर रही है, फ्रेंजीड मैनर में हिट कर रही है और उसके पार जाना चाह रही है. यानी पोएट भी सेम, पोएट बाहर है, पोएट का एफर्ट है, विंडो पेन इंग्लिश लैंग्वेज है, वो लैंग्वेज का बैरियर है और पोएट उसी बैरियर को क्रॉस करना चाह रहा है. इंग्लिश लैंग्वेज को वो इम्प्रेग्नेट करना चाह रहा है किससे, अफ्रीकन लैंग्वेज से, अफ्रीकन कल्चर से. इंग्लिश कल्चर को, कॉलोनाइजर्स की कल्चर को वो अफ्रीकन कल्चर से इम्प्रेग्नेट करने की बात कर रहा है. फर्स्ट स्टैंजा, ड्रैगन फ्लाई एट माई विंडो पेन, सो व्हेन आई ऑफर मी एज अ मीडियम एज अ विंडो पेन, यू बीट अपॉन इट फ्रेंटिक विंग्स अगेंस्ट द अनयील्डिंग टॉलरेंस. ध्यान दीजिएगा सीन मैंने क्लियर कर दिया. यहां पर पहले आप बता दोगे द पोएट sees a dragonfly which wants to go across, which wants to go through the window pane. Poet को वो dragonfly देख करके कुछ याद आता है. उस dragonfly में poet को अपने efforts दिखते हैं, जिस तरह से वो effort कर रहा है. The way dragonfly is struggling, window pane is of glass, which is a very hard substance, but dragonfly is persistently, consistently beating upon it,
hitting upon it and wants to go through it. Similarly, it reminds the poet. The poet is reminded of his own struggle. He remembers his own struggle that he is making to impregnate English language with African culture. He has offered himself as a medium. उसने खुद को ड्रैगनफ्लाई की तरह, ड्रैगनफ्लाई पोएट हो गया यहां पर, अफ्रीकन कल्चर. ही वॉन्ट्स टू शो द ब्यूटिफुल अफ्रीकन कल्चर टू द होल वर्ल्ड. ही वॉन्ट्स टू टेल द पीपल अबाउट हिज कल्चर. बट इट इज नॉट ईजी. इट इज अ वेरी टीडियस टास्क. ड्रैगनफ्लाई इज डेस्परेटली हिटिंग, डेस्परेटली कह सकते हो, इन अ फ्रेंजीड मैनर कह सकते हो. ड्रैगन फ्लाई इज बीटिंग अपॉन द विंडो पेन. बड़ा डेस्परेट एफर्ट है ड्रैगन फ्लाई का. सिमिलरली द पोएट इज ऑल्सो डेस्परेटली ट्राइंग टू गो थ्रू द बैरियर्स ऑफ लैंग्वेजेस. और यहां पर देखिए जो लास्ट लाइन आई है, द विंडो पेन यू बीट अपॉन इट फ्रेंटिक विंग्स अगेंस्ट द अनयील्डिंग टॉलरेंस. अंडरलाइन करिएगा अनयील्डिंग टॉलरेंस. किसका? ड्रैगन फ्लाई बहुत ही डेस्परेटली हिट कर रही है बट विंडो पेन पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है. अनयील्डिंग टॉलरेंस है यहां पर. किसका अनयील्डिंग टॉलरेंस है? द अनयील्डिंग टॉलरेंस ऑफ द विंडो पेन. द पोएट ऑल्सो सेज दैट विंडो पेन विच इज वेरी हार्ड, द विंडो पेन विच इज क्वाइट स्ट्रॉन्ग, विच इज क्वाइट हार्ड, इट शोज द अनयील्डिंग टॉलरेंस एंड रिमेन्स अनअफेक्टेड. द विंडो पेन रिमेन्स अनअफेक्टेड बाई द परसिस्टेंट बीटिंग ऑफ ड्रैगन फ्लाईज विंग्स. वो पीट रही है, क्रॉस करना चाह रहे, पोएट एफर्ट कर रहा है बट अफ्रीकन लैंग्वेज जो है, जो अफ्रीकन कल्चर है बड़ी स्ट्रांग है, सॉरी यूरोपियन कल्चर, कोई उस पर असर नहीं पड़ रहा है. यूरोपियन कल्चर क्या दिखा रही है? अनयील्डिंग टॉलरेंस. जिस तरह से विंडो पेन स्ट्रांग है, अनयील्डिंग टॉलरेंस डिस्प्ले कर रहा है, सिमिलरली पोएट को भी बहुत मुश्किल हो रही है उसके पार जाने में. टू कन्वे हिज मैसेज टू द होल वर्ल्ड, यानी कहने का मतलब यह है विंडो पेन हार्ड है, विंडो पेन अनयील्डिंग टॉलरेंस दिखा रहा है. दैट मींस द लैंग्वेज इज हार्ड लाइक विंडो पेन. इंग्लिश लैंग्वेज इज एज हार्ड एज अ विंडो पेन. बट कितना भी हार्ड क्यों ना हो, poet is also determined, the poet has also tenacity, the poet has willpower, determination, that anyhow he will not stop until his goal is achieved. aur uska goal kya hai? European culture ko impregnate karna. kisse? African culture se. kitni bhi hard kyon na ho, main usko impregnate karke rahunga. main I hope first stanza is clear. Let us move to the second stanza. मैंने आप इसी सीन को बार बार याद रखिए कि जो बटरफ्लाई है वो परसिस्टेंटली बीट कर रही है. इट इज बीटिंग अपॉन द विंडो पेन. यानी पोएट क्या कर रहा है? परसिस्टेंट एफर्ट कर रहा है कि लैंग्वेज कितनी भी हार्ड, विंडो पेन कितना भी हार्ड क्यों ना हो, एक ना एक दिन मैं अपना गोल अचीव करूंगा, इस लैंग्वेज को अपनी स्लेव बनाऊंगा. ईच डाइव, डाइव यहां पर क्या है? अटैक. Each dive, each hit yields proof enough. हर dive में एक proof है. किसी चीज पर आप hit करोगे भले ही वो unyielding tolerance दिखाएगी but कहीं ना कहीं आप उस पर एक dent तो छोड़ के ही जाओगे. ये दीवार है, अब मैं इस पर बार बार hit करूंगा भले ही it will display unyielding tolerance but कहीं ना कहीं इस पर मैं dent तो एक mark तो मैं छोड़ूंगा ही ना, इस पर निशान तो पड़ेगा ही पड़ेगा ना. डेंट, डी ई एन टी, डेंट तो पड़ेगा ही पड़ेगा. सो ईच डाइव यील्ड्स प्रूफ. वो प्रूफ क्या है? डेंट है. ईच डाइव, ड्रैगन फ्लाई इज स्ट्रगलिंग एट द विंडो पेन. इट इज मेकिंग डाइव्स आफ्टर डाइव्स. इट इज हिटिंग अगेन एंड अगेन टू मेक सम डेंट एट द विंडो पेन. इट इज मेकिंग सम डेंट एट द विंडो पेन. बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, आपके एग्जाम में आ सकती है, ध्यान दीजिएगा. योर पार्चमेंट शेविंग्स रेड. अंडरलाइन करेंगे योर पार्चमेंट शेविंग्स रेड.
पार्चमेंट देखिएगा, एंशियंट टाइम्स में बड़ा हार्ड एक सब्सटेंस होता था जिस पर लोग इंस्क्रिप्शन करते थे लॉन्ग टाइम पर रख प्रिजर्व करने के लिए किसी चीज को। तो पार्चमेंट इज अ वेरी हार्ड सब्सटेंस। लेकिन आप देखिएगा योर पार्चमेंट शेव, पार्चमेंट मैंने बताया इट वॉज यूज फॉर राइटिंग इन एंशियंट टाइम्स, पार्चमेंट वॉज यूज इन एंशियंट टाइम्स फॉर राइटिंग, बड़ा हार्ड होता था लेकिन लंबे समय तक उस पर किसी चीज को भी प्रिजर्व करके लिख करके रखा जा सकता था। इवन क्लैरिटी मार्क्स स्टबोन सब्सटेंस, मतलब कितना भी स्टबोन सब्सटेंस क्यों ना हो, पार्चमेंट इज वेरी हार्ड सब्सटेंस, स्टबोन सब्सटेंस, बट उस पर भी लिखाई बड़ी क्लियर, देखो क्लैरिटी के साथ लिखाई होती थी। पीपल यूज टू राइट वेरी क्लियरली, पार्चमेंट वॉज अ वेरी हार्ड सब्सटेंस बट इवन देन पीपल यूज टू राइट वेरी क्लियरली वेरी लेजिबली, सो थॉट्स वर क्लियरली रिटन ऑन इट। तो यहां भी विंडो पेन कितना भी हार्ड क्यों ना हो, जो डेंट है उस पर वो कहीं ना कहीं एक छाप छोड़ के जाएगा। Shall this image I present not to state's own determined shield, much dross, much stone, much jeweled earth and fire have fed the stressing wall of my light? So the poet is also having the same clarity as people used to write on parchment with clarity. Similarly, the poet is also struggling and leaving a dent. Poet is making persistent effort and making it quite clear that his native language, his African culture, आपकी लैंग्वेज कितनी भी कॉम्प्लेक्स क्यों ना है, आपकी लैंग्वेज कितनी भी डिफिकल्ट क्यों ना हो, लेकिन मैं अफ्रीकन लैंग्वेज से यूरोपियन लैंग्वेज को इम्प्रेगनेट करके रहूंगा। इट इज वेरी कॉम्प्लिकेटेड बिकॉज जो फॉरेन लैंग्वेज है, फॉरेन लैंग्वेज एब्जॉर्ब नहीं कर सकती, बट सम आइडियाज विल बी रिगार्डेड, सम मे बी वर्थलेस, बट द पोएट हैज अ वॉल ऑफ लाइट, द पोएट हैज अ रे ऑफ होप दैट सूनर और लेटर ही विल अचीव सक्सेस, सूनर और लेटर द पोएट इज कॉन्फिडेंट दैट सूनर और लेटर ही विल डेफिनेटली अचीव सक्सेस। आई होप जो मेन पॉइंट था इसमें पार्चमेंट वाली लाइन आप माइंड में रखिएगा, और किस तरह से पोएट एक प्रूफ छोड़ के जा रहा है, डेंट जो है बटरफ्लाई का, हर डाइव आफ्टर डाइव पर जो डेंट है, और पोएट इज कॉन्फिडेंट दैट सूनर और लेटर ही विल अचीव सक्सेस। विल मूव टू द नेक्स्ट स्टैंजा। लेट इट कॉन्टेंट यू नो हाउ, हाउ इन मी आई यील्ड अ स्टार्क व्यू ऑफ द वर्ल्ड एंड ट्रस्ट no inner warp but smudges left by probing hands, dust of faith, flimsy wings, distort true vision। ध्यान दीजिएगा, पोएट ने बहुत स्ट्रगल किया है इंग्लिश लैंग्वेज पर मास्टरी पाने के लिए, इंग्लिश लैंग्वेज पर एक कमांड पाने के लिए, द पोएट हैज made a lot of struggle, the poet has struggled a lot to gain command over, to gain mastery over language, which आप मानते हो कि नहीं, English language उसके लिए foreign culture है, poet ने कितनी struggle किया होगा, उस language को अपनी slave बनाने के लिए कितनी struggle करनी पड़ी होगी, it was the language of slavery, but poet mastered it, the poet controlled it, and now he is making English language as a slave to express his ideas, to express his thoughts of African culture in a faithful manner. Kitna difficult raha hoga uske liye. Now he feels satisfied. The content word dekhiyega, let it content. Content means satisfaction. Itna bataoge pehle ki the poet struggled a lot, the poet faced a lot of problem to gain command, to get a profound knowledge of English language, and ultimately he mastered, he got a command over it, and he made English language as a slave to promote his culture, to promote African identity, and now he feels contented, now he feels satisfied that he has succeeded to some extent, पूरा तो नहीं बट कुछ एक्सटेंट तक तो मैं सक्सीड हो गया हूं। नाउ ही फील्स कॉन्टेंटेड।
His writings have given a simple and correct view to the African world. देखिए stark view. English language अपनी बात कह रहा है और वर्ल्ड के सामने एक बड़ा ही विविड और क्लियर स्टार्क समझते हो, बड़ा ही ब्राइट व्यू अपनी कल्चर का वो दिखाने की कोशिश कर रहा है. द पोएट composes all his works in English language and he is able to give a correct picture of African culture. He has described his native African culture in a true light, in a true sense. He has used English language as a medium. कई बार देखिएगा बहुत हद तक तो नहीं but काफी हद तक poet success हुआ है. और द फ्लो एंड फ्लेयर, पोएट का जो फ्लो है और फ्लेयर है बड़ा स्पॉन्टेनियस है, बहुत अच्छे तरीके से. हिज फ्लो हिज फ्लेयर इज वेरी स्पॉन्टेनियस इन हिज लैंग्वेज एंड ही यूजेस इंग्लिश लैंग्वेज लाइक ए क्राफ्ट्समैन. जैसे क्राफ्ट्समैन होता है, अपने हाथों को देखिए बड़ा ही एक्सपर्ट फिंगर्स यूज करता है वो. सिमिलरली द पोएट हैज बिकम एक्सपर्ट, बड़ा ही उसका जो फ्लो है और फ्लेयर है बड़ा ही स्पॉन्टेनियस है. एंड ही इज यूजिंग इंग्लिश लैंग्वेज लाइक एन एक्सपर्ट क्राफ्ट्समैन, लाइक ही हैज गॉट एक्सपर्टीज इन इंग्लिश लैंग्वेज एंड सो दैट द रीडर शुड गेट अ क्लियर पिक्चर. बड़ा ही फेथफुल तरीके से प्रेजेंट कर रहा है. Sometimes the dragonfly, ऐसा नहीं dragonfly हर बार जब आती है तो कई बार dust लेके आती है, dust लेके आती है, कई बार उसके पंख बड़े गंदे होते हैं, तो अगर dust लेके आ रही है, उसके wings अगर गंदे हैं तो कहीं ना कहीं उस पर dent तो छोड़ेगा ना, उस पर तो गंदगी आएगी ना. तो sometimes the dragonfly brings some dust, sometimes in a very distort image. The same thing might happen with the poet also. His description may be true, his description to African culture may become successful or not, but the poet is trying his level best to become fair, to become flair, flair bhi aur faithful bhi hai. The poet is trying his level best to become fair, flair and faithful. देखिएगा distort true vision जरूरी नहीं है. पोएट हो सकता है थोड़ी ही पिक्चर आपके सामने रख पाया अफ्रीकन कल्चर की, बट ही इज कॉन्फिडेंट एनफ टू अचीव सक्सेस. सो प्लीज रिवाइज दिस पोएम एंड वट एवर इंपॉर्टेंट थिंग्स आई हैव कवर्ड प्लीज कीप योर माइंड. ऑल द बेस्ट फॉर एग्जाम्स. थैंक यू सो मच.